शरीर में टोटाल 3 प्रकार दोष अच्छे बात पीत कफ। जितेबले आपण शरीर में कफ दोष बढ़ी जाए सेतेबेले आपण शरीर में ठंडा काश कफ सब बेले लगी रही है। आमर शास्त्र लिखाई कफ दोष नाशनम मीन्स कफ दोष को से नाश कर। जय जगन्नाथ सांग मैंने आपण मैंने केमती अछंती मु आशा करे कि आपण मैंने बहुत भलरे थिबे बहुत खुशी थिबे। आज वीडियो रे आमे कथा हवा ठंडा काश और कफ। एटा गोटे एमती कॉमन प्रॉब्लम जोटा कि लोक मानक केबे कबार हो जाए जितेबाला से माने बहुत भिजी जाती या बहुत ठंडा जिनस पी नियंती या खाई नियंती तो हो जाए। किंतु जितेबले आपण यही रोग शरीर में सब थाए आपन को छाड़ी ही जाए आप मेडिसिन खाती किछि दिन ठीक फील करती पुणी थे से रोग उल्टिकी आसी थाए सेतेबेले आपन को एटा प्रॉब्लम होता है। आपन बहुत परेशान हो जाती कि रोग को केमती ठीक करेंगे। देखो जितेबाला आपन किछि एंटीबायोटिक नियंती आपनकर से रोग को मूलरू ठीक करेनि खाली से दबे दी थाए। जितेबाला आपन टिके बहुत ठंडा नहीं जाती किछि बहुत आपनकर मीन से दही खाई नियंती तो आपनकर से रोग पुणी थे उल्टिकी आसी थाए बुझिले सेटा मूलरू ठीक करेनि खाली दबे थाए। तो आजिर वीडियो रे मु आपनको एमती किछि आयुर्वेद विषय कहबी ता संगे किछि प्राणायाम मु कहबी जदि ए तीनोटी जिंस को आपण रेगुलरली फॉलो करूछंती 15 डेज एटलिस्ट 15 डेज रेगुलरली फॉलो करूछंती तो आपनकर से जो कफ दोष अछि भितरु नाश करिवो बुझिले। तो कौन करिवार अछि से विषय आमे कथा। आपनक शरीर रे टोटल 3 प्रकार दोष अछि बात पीत कफ। जितेबले आपण शरीर में कफ दोष बढ़ी जाए सेतेबेले आपण शरीर में ठंडा काश कफ सब बेले लगी रही है। तो आमको कौन करिवार अछि कफ दोष को नाश करिवार अछि मीन्स डिस्ट्रॉय करिवार अछि। तो प्रथम क्रिया आमे करिबा कपालभाति क्रिया जोटा कि आपनकर बात पित्त कफ तीनटा जाक को समान स्तर रे रखिबो माने बैलेंस रखिबो। तो किछि भी ध्यानात्मक आसन रे बसी जिवे मु पद्मासन रे बसछि आपण नॉर्मल सुखासन रे बसी पारिबे। सिंपली बसिकी हाथ रे ज्ञान मुद्रा नेकी स्ट्रेट बसिबे सीधा बसिबे। कपालभाति क्रिया आपण को गोटे सेकेंड रे गोटे स्ट्रोक नेबार अछि। एमिति आपण सबुदिने 5 रु 10 मिनिट करंतु सबुदिने करंतु खाली एटा आपणकर कफ दोष को नाश करबनी आउरी बहुत किछि आपण फेस रे ग्लो आनिबो आपण शरीर को सुस्थ रखिबो। 90% रोग कपालभाति क्रिया करबा द्वारा ठीक होता है बुझिले। आपण बॉडी रे जो डिटॉक्स माने बॉडी को डिटॉक्स करिबारे जहाँ भी टॉक्सिन्स अछि बॉडी भितरे मैला अछि सेटा को डिटॉक्स करिबारे हेल्प करे। सीधा बसिबे फास्ट प्रथमे भल से निश्वास नहीं जिवे तापरे फोर्सफुली से निश्वास को छाड़िबे। एमती आपण 5 रु 10 मिनिट रेगुलरली प्रैक्टिस करेंगे। धीरे धीरे बढ़ेबे सामने गोटे रुमाल रखिथिबे हेंकी रखिथिबे नाकरू पानी बाहरिबो पोछिबे बुझिले। एटा द्वारा आपणकर कफ दोष को नाश करिबारे बहुत हेल्प करे। सेकेंड आमे करिबा सबुटु बहुत इंपोर्टेंट जोटा कि आपणकर कफ दोष को स्पेशली से नाश करे तो सेटा होची सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य माने आपने कौन बुझुछथि सूर्य जोटा कि गरम जा माने ही गरम भेदी में शरीर रे पूरा भेद करिवो प्राणायाम। ए प्राणायाम करिबा द्वारा हमर शास्त्र रे लिखाई कफ दोष नाशनम मीन्स कफ दोष को से नाश करिवो। कपाल शोधनम मीन्स कपाल को शोधन करिवो। हमर एठु एतिकी भितरे ही कफ दोष थाए कफ जमी थाए तो सेटा को से पूरा गरम करिवो। हमर नाड़ी को गरम करिकी से कफ को पूरा प्यूरिफाई करिकी नाश करदबो जेतोला आपण सूर्य वेदी प्राणायाम करूछथि। हमर एटा होची सूर्य नाड़ी एटा होची चंद्र नाड़ी आ मझिरे जो होची सेटा होची सुषुम्ना नाड़ी। जितेबेले आपण शरीर में बहुत ठंडा कफ जमी रोची तो आपण सूर्य वेदी प्राणायाम करेंगे। जितेबेले आपणकर बॉडी बहुत गरम फील करुच्ची बहुत माने जेमती लगुच बीपी बढ़ीगला से समय आपण चंद्रवेदी प्राणायाम करेंगे।
आउ गोटे जिनस मु कहबी सूर्यवेदी प्राणायाम समस्ते करेंगे किंतु जो मानक शरीर रे बेसी पित्त प्रॉब्लम अच्छी पित्त दोष अच्छी जमती कि एसिडिटी है गैस है बेसी परिमाण रे होची से माने सूर्यवेदी प्राणायाम को एवॉइड करेंगे नहीं तांकू छाड़ी आ समस्ते करेंगे। तो केमिति करेंगे प्रथमे आपणकर बाम पट हाथ रे एमिति मुद्रा अप्लाई करेंगे तापरे बाम पट नाक को बंद करेंगे डाहाण पट नाकरू निश्वास नेबे कारण कि आपको सूर्य नाड़ी को एक्टिव करिवार अछि तो डाहाण पट नाकरू ही निश्वास नेबे धीरे से निश्वास नेबे तापरे सीटा को होल्ड करिवे मींस बंद करके भितरे रखिवे आपण 10 सेकंड होल्ड करि पारछंती 15 20 30 जेते समय आपण होल्ड करि पारछंती जेते समय पर्यंत आपण बॉडी रे से गोटे अणनिश्वासी फील हेनी झाळ बाहरिनी सेबे जाय छाडंतु नाही जेते समय होल्ड करें सेते भल खाली बीपी पेसेंट जो माने से माने 10 सेकंड रु ऊपर को होल्ड करेंगे नहीं और नॉर्मल मनीष से माने नॉर्मली जेते समय होल्ड करि पाले से मानक पई भल एतिकी बुझंतु भल। तो निश्वास नेले होल्ड कले तापरे लेफ्ट नॉस्ट्रिल मींस बाम पट नाकरू छाड़ी देबे पुणी थरे राइट नाकरू ही निश्वास नेबे लेफ्ट रु छाड़िबे आपन को लेफ्ट राइट करिवार नाही बाम डाहाण चेंज करिवार नाही अनुलोम विलोम भलिया एटारे ओनली आपनकर सूर्य नाड़ी एक्टिव करियार अछि तो डाहाण रु निश्वास नेबे बाम रे छाड़िबे आ मझी रे होल्ड करिवे एतिकी ही काम करियार अछि आपन को। तापरे थर्ड आपन को गोटे काढ़ा बनैबार अछि जोडा कि पानी हळदी आ लेंबुर मिश्रण रे बना जिवो सेही काढ़ा को आपन सकाळ संध्या दुई थर पियंतु 5 दिन रेगुलरली पियंतु जितेबाला आपण पीबे 5 दिन तक आपणकर से जो कफ अंश अच्छी पूरा नाड़ी को क्लीयर करिवारे हेल्प करिवो। प्रथमे गोटे बाउल रे पानी नहीं जिबे सेतरे फुल गोटे चम्मच हल्दी ऐड कर देबे ध्यान रखिबे कि से हल्दी घर ही बना हल्दी हेतिबो बाहर पैकेट हल्दी बिल्कुल भी यूज करिवे नाही। तापरे से पानी को किछि समय बॉयल होबा को छाड़ी देबे जेमती 5 रु 7 मिनिट भल्लो से बॉयल हैला परे गोटे ग्लास रे से पानी को छाणी के बाहर कर देबे और से पानी रे अधा लेंबू नहीं कि चिंपुड़ी देबे और से पानी को भल से मिक्स कर देबे तापर से काढ़ा को सिप सिप करिकी धीरे धीरे करिकी गोटे ग्लास पूरा पी देबे। आज मु आपन को तीनोटी जिनस विषय कहली फर्स्ट कपालभाति क्रिया जोड़ा कि आपन को बात पित्त कफ को नाश करिवो सेकेंड सूर्यवेदी प्राणायाम जोड़ा कि आपन कफ दोष को पूरा नाश करिवो बुझिले सेटा ही मेन जोड़ा कि मूलरू आपनकर ठंडा काश कफ को हटेइबो। थर्ड आपन को जो काढ़ाटा कहली से काढ़ाटा गोटे औषध आयुर्वेद मेडिसिन टाइप आपनकर काम करिवो जेते बेले आपन 5 दिन रेगुलरली या 6 दिन रेगुलरली पीबे तो आपनकर से ठंडा को कम करिवारे आ कफ को कम करिवारे हेल्प करिवो। तो मु आशा करी कि आपन को वीडियो रो किछि बहुत जानिबा को मिलिथिबो। तो आज पे एतिकी धन्यवाद। जय जगन्नाथ।